Good morning, class. Myself Farul Tyagi, and I am Assistant Professor CT IPM College Ghaziabad, and I am taking your paper Knowledge, Language, and Curriculum. So let's start with the first unit that is. Knowledge. So first point in this category is epistemology, where we will read the meaning, philosophical basis of knowledge according to Indian and Western philosophy. Secondly, we will learn about the knowledge nature, sources, validity of knowledge, and then we will go to the differences between knowledge and skill, teaching and training, knowledge and information, reason and belief. After that, we will study about the chronological review on knowledge generation, myth-based faith and logical-based knowledge, various structures of society and knowledge patterns and their relationships. This is the slide in Hindi. Students who can learn from Hindi slides, they can see this. After that, this is knowledge. So what do you understand by the knowledge? Knowledge consists of many aspects such as analysis, solution, education, information, experience, learning. What is epistemology? Epistemology, आपने पढ़ा होगा अपनी first year में भी अपनी philosophy के paper में. Epistemology, metaphysics and axiology. These three are the branches of philosophy in which we study about the philosophies of Indian and Western philosophers. So we can divide philosophy in three branches. So first branch is epistemology, where we know about the knowledge, truth and the origin of knowledge. What is knowledge? Theory of knowledge is called as epistemology. Truths and beliefs which can be verified is knowledge. Jo bhi sach ya aapke vishwas hain wo knowledge ki category mein aate hain. Knowledge ka transmission kaise hota hai? What aspects of human knowledge are to be selected from transmission? Hame kis tarah ki knowledge hai jo transmit karni hai? Every information we cannot transmit. Then knowing about the philosophical basis of knowledge. Philosophical base kya hai knowledge ka? After that we will go to the knowledge, various sources of knowledge and their validity. Knowledge ke kya kya source hain aur unki validity kya hai, unko kaise hum validate kar sakte hain, prove kar sakte hain ki that knowledge is true or false. Then we will go to the human knowledge, its nature, sources and its various kinds. Human ke behalf pe hum knowledge ko kis category mein rakhte hain, uski nature kya hai, source kya hai aur various kinds kya hain, we will study after that. So with this picture, this diagram, you can see that there is a two circles. One is of truth and the other is of belief. And the common part of truth and belief is shown as knowledge. That means the knowledge is that part which can be validate, or we can prove the part of truth or belief is knowledge. ज्ञान और प्रसारण शिक्षा की मुख्य चिंता है. हमें ज्ञान को बढ़ाना है, वही आपका शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है. कंसेप्ट ऑफ नॉलेज क्या है? नॉलेज इंक्लूड्स द बिलीफ अबाउट मैटर्स ऑफ फैक्ट्स, थिंग्स, ऑब्जेक्ट्स, इवेंट्स के बारे में जो भी आपके बिलीव्स हैं वो नॉलेज की कैटेगरी में आते हैं. रिलेशनशिप्स क्या हैं उन फैक्ट्स, प्रिंसिपल और लॉज की, वो नॉलेज की कैटेगरी में आते हैं. सोसाइटी में क्या है प्रेजेंट, वो नॉलेज है. कोई भी चीज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है, दैट इज़ नॉलेज. इट ऑल्सो रिप्रेजेंट्स आर अंडरस्टैंडिंग अबाउट रिलेशनशिप्स ऑफ द नोअर एंड द नोन. जिस चीज़ के बारे में आप जानना चाह रहे हैं वो नॉलेज है. Knowledge is the result of owner's active engagement with the object of knowledge. Knowledge and its intensity depends on the relationship between the knower and the known. After that, we can study the knowledge includes that the fact or condition of knowing which is gained through experience or association. एक वो knowledge है जो मैं data की form में, information की form में हम gain करते हैं, और एक नॉलेज का एस्पेक्ट है कि जो हम एक्सपीरियंस के थ्रू ना गेन करते हैं. इट इज अ फैक्ट और कंडीशन ऑफ बीइंग अवेयर ऑफ समथिंग, द रेंज ऑफ वंस इंफॉर्मेशन और अंडरस्टैंडिंग. हर किसी का जो नॉलेज का रेंज है वो अलग हो सकता है. द सम ऑफ व्हाट इज नोन, दैट इज द बॉडी ऑफ ट्रूथ, इज इंफॉर्मेशन और प्रिंसिपल्स, सब इंडिविजुअल का अलग होता है जो एक्वायर करते हैं. प्लेटो ने जो नॉलेज है उसको तीन तरीके से परसेप्शन दिया है. द फर्स्ट इज थ्रू सेंसेशन, जो हम अपने सेंस ऑर्गन से नॉलेज गेन करते हैं. द सेकंड वन इज फ्रॉम बिलीफ, ट्रू बिलीफ, उससे जो हम नॉलेज गेन करते हैं, दैट इज नॉलेज की कैटेगरी में आता है. एंड द थर्ड वन इज ट्रू बिलीफ अकंपनीड बाय अ रेशनल ग्राउंड. बिलीफ हो बट वो किसी एक, हम उसको प्रूव कर सकें या वैलिडेट कर सकें किसी एक तर्क संगत आधार पर, उसको हम नॉलेज कहते हैं प्लेटो के हिसाब से. डिफरेंस बिटवीन इंफॉर्मेशन एंड बिलीफ. नाउ वी विल स्टडी अबाउट द डिफरेंस बिटवीन इंफॉर्मेशन एंड बिलीफ. इंफॉर्मेशन क्या है और बिलीफ क्या है. सो
एवरीथिंग अराउंड अस यू सी और यू यू रिसीव इज इंफॉर्मेशन. यू ओपन योर मोबाइल, अब अपना मोबाइल देखते हैं, उसमें हमें इतने सारा डेटा इंफॉर्मेशन के फॉर्म में मिलता है, दैट इज रॉ डेटा. सो इट कैन नॉट बी पुट इन टू द कैटेगरी ऑफ नॉलेज अंटिल इट इज वैलिडेटेड. सो द रॉ डेटा विच इज डिस्क्रीट प्री मीनिंग ऑफ स्टेट ऑफ नॉलेज की कैटेगरी में आता है. ये फैक्ट्स के बारे में है जो कि पब्लिकली अवेलेबल है, आप कहीं से भी इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं. इट इज़ नॉट नेसेसरी कि वो नॉलेज या वो जो इन्फॉर्मेशन है वो वैलिड हो. जब वो इन्फॉर्मेशन वैलिड हो जाती है, हम उसको प्रूव कर सकते हैं, दैट इट कम्स दैट इट देन इट फॉल अंडर द कैटेगरी ऑफ नॉलेज. ठीक है. बिलीफ क्या है आपका? बिलीव होता है जो आपका सब्जेक्टिव फीलिंग है, आप किसी दूसरे पर्सन से सुनते हैं और आप उसकी बातों पर यकीन करते हैं, उनको मानते हैं. जैसे कि हमारे रिलीजियस बिलीव्स हैं, वो बिलीव्स की कैटेगरी में आते हैं कि हमने अपने एंसेस्टर से सुना या अपने पेरेंट्स से को हमने देखा, जो भी रिलीजन में वो बिलीफ रखते हैं, विश्वास रखते हैं, उस पर हमने भरोसा किया और उसको हम सच मान लेते हैं. दैट कम्स अंडर दिस कैटेगरी ऑफ बिलीव. नाउ दिस चार्ट शो अस द डिफरेंस बिटवीन डेटा, इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज. सो व्हाट इज डेटा and what is information and what is knowledge? A minute difference is there. Data जो हम एक raw form में एक collect करते हैं information, that is data. Separate and disorganized pieces of information. Then the information is streamlined pattern of data is called information. And the knowledge of a well-organized body of information is called knowledge. So तीनों में एक connection भी है और तीनों में एक difference भी है. Data से start करके हम information तक आते हैं, then we go to the knowledge. डेटा एक प्राइमरी फॉर्म है फाउंडेशन ऑफ इंफॉर्मेशन और नॉलेज का. डेटा नहीं होगा तो हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन या नॉलेज भी नहीं होगा. इंफॉर्मेशन इज मेड अप ऑफ डेटा एंड इज हेल्पफुल इन बिल्डिंग नॉलेज. इसी तरीके से इंफॉर्मेशन बेस है नॉलेज फॉर्मेशन का. सो ऑल दीज थ्री आर इंटर रिलेटेड. सो यू कैन सी दिस चार्ट एंड सी द डिफरेंस बिटवीन ऑल दीज थ्री. डिफरेंस कैन बी अंडरस्टैंड विद द, जैसे हम एक कॉटन का एग्जाम्पल ले रहे हैं कि डेटा है हमारे पास इंटरमीडिएटरी और फिनिश प्रोडक्ट. ठीक है, हमने कॉटन ली, उसके बाद उसका क्या क्या बन सकता है वो आपने इन्फॉर्मेशन गैदर की, देन यू मेड सम प्रोडक्ट फ्रॉम दिस कॉटन. सो दैट इज नॉलेज कि आपको कैसे बनाना है. दिस इज द प्राइमरी लेवल ऑफ विजडम. जो डाटा है वो प्राइमरी लेवल है, जो इन्फॉर्मेशन है दैट इज सेकेंडरी लेवल, थर्ड लेवल ऑफ नॉलेज इज इंटेलिजेंस. नाउ फ्रॉम दीज पिक्चर्स यू कैन से दैट इंफॉर्मेशन है जो आपका डेटा है वो अनऑर्गेनाइज्ड है और इधर उधर आपको देख रहे हैं कि उसमें कोई पैटर्न आप नहीं देख पा रहे हैं, दैट इज इंफॉर्मेशन. जब उसमें हम एक सेट पैटर्न देखते हैं तो वो नॉलेज की कैटेगरी में आता है. सो यू कैन सी अंडरस्टैंडिंग रिलेशंस इंफॉर्मेशन है, पैटर्न्स को समझना नॉलेज है, और फिर प्रिंसिपल्स को समझना विजडम की कैटेगरी में आ जाता है. आफ्टर दैट टाइप्स ऑफ नॉलेज. नॉलेज हमें हर तरफ से मिल रही है, चारों तरफ हमारे नॉलेज है, इन्फॉर्मेशन है, बट हम उसको किस तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं, उसके टाइप्स कैसे जान सकते हैं, वो फर्स्ट एक ब्रॉड जो एक सेपरेशन है जो हमें कैटेगरी उसकी बना सकते हैं, दैट इज अ प्रायोरी नॉलेज एंड अ पोस्ट प्रायोरी नॉलेज. सो वट आर दीज? इन हिंदी वी सी दैट द प्राथमिक ज्ञान और एक उत्तरोत्तर ज्ञान. ठीक है, तो प्राथमिक ज्ञान क्या है, प्रायोरी नॉलेज क्या है, हुज ट्रुथ और फॉल्सिटी कैन बी डिसाइडेड बिफोर और विदाउट रिसोर्स टू एक्सपीरियंस. हम उसको फील करें, एक्सपीरियंस करें या ना कर सकें किसी भी वजह से, बट वो एक ट्रुथ है, वो नोन ट्रुथ है. या कोई चीज़ गलत है तो वो गलत है, हमें पहले से पता है. सपोज फॉर एग्जाम्पल, हमें पता है कि अर्थ सन के चारों तरफ रोटेट करती है. ठीक है, दिस इज अ वेल नोन फैक्ट, साइंटिस्ट ने प्रूव किया है, दिस इज अ ट्रूथ, वी ऑल नो दैट, दिस इज अ यूनिवर्सल ट्रूथ. सो दिस इज नॉलेज जो हमें पहले से पता है, बट वी कैन नॉट प्रूव दैट एट प्रेजेंट. फाइन, तो हम अभी उसको प्रूफ नहीं कर सकते विद इन आवर लिमिटेशन. सो इसका मतलब ये नहीं है कि वो नॉलेज वैलिडेट नहीं है या वो सही नहीं है, गलत है, ऐसा नहीं है. वो नॉलेज हमें जो पहले से पता है उसको हम नॉलेज की कैटेगरी में रखते हैं, पर हम उसको प्रेजेंट टाइम में एग्जैक्टली प्रूफ नहीं कर सकते अपनी लिमिटेशंस की वजह से. अदर जो कैटेगरी है दैट इज पोस्ट प्रायरी नॉलेज. इस नॉलेज का क्या थीम है, इसमें आप जो प्रेजेंट में आप पहले से जो प्राप्त है आपको नॉलेज, उसको आप प्रूफ कर सकते हैं. जैसे कि आपके मैथमेटिकल फॉर्मूलेज हैं, उसको आप प्रूफ कर सकते हैं. या सपोज आपको एक प्रिंसिपल दिया कि आइस मेल्ट होता है, जब उसको हीट किया जाता है तो आइस मेल्ट होता है, एंड वाटर बॉयल्स व्हेन इट इज बॉयल्स ऑन हीटिंग. सो दो आपके साइंटिफिक प्रिंसिपल्स हैं, बट आप इनको प्रेजेंट टाइम में डिमॉन्स्ट्रेट भी कर सकते हैं और प्रूफ भी कर सकते हैं.
सो दिस टाइप ऑफ नॉलेज कम्स अंडर द पोस्ट प्रायरी नॉलेज. सो वॉट इज द मेन डिफरेंस? वन टाइप ऑफ नॉलेज कैन नॉट बी प्रूव्ड एट प्रेजेंट टाइम एंड द अदर टाइप ऑफ नॉलेज कैन बी प्रूव्ड. दिस इज इन हिंदी. Now, we will come on to the sources of knowledge. So, we have studied about the epistemology of knowledge. We have studied about the types of knowledge broadly. And now, we will come on to the sources of knowledge. कि क्या sources हैं, क्या हम कैसे knowledge को gain कर सकते हैं, किस तरह से उनको categorize किया जा सकता है, right? So, the first one is knowledge through sense experience. जो बहुत ही प्राइमरी और बेसिक एक तरीका है नॉलेज गेन करने का, दैट इज थ्रू सेंस एक्सपीरियंस. जो हमारे सेंस ऑर्गन्स होते हैं, आईज हो गए, नोज हो गया, ईयर, सुनना, देखना, सूंघना, फील करना, त्वचा, महसूस करना, इन सब सेंस ऑर्गन्स के थ्रू जो भी हम नॉलेज गेन करते हैं, दैट कम्स अंडर द सोर्स ऑफ सेंस ऑर्गन, सेंस एक्सपीरियंस. सो बट दिस नॉलेज is not 100% or fully validated, full proof nahi hai knowledge jo hum sense organs se gain karte hain. Do you agree with it or not? So we can prove it that in way, suppose humne kabhi aise hota hai ki humne rassi dekhi aur usko galti se saap samajh liya. Hamare sense organs ne usko ekdam se hame kya dikhaya ki rassi nahi, saap hai. Wo sense organs ki part pe galti nahi thi, that was our judgment. Hamare judgment mein problem thi ki humne ek rassi ko saap samjha. Hamare sense organ hi hain jo usko fir se sahi siddh karenge कि नहीं वो सांप नहीं रस्सी था. ठीक है, तो सेंस ऑर्गन से जो नॉलेज हम गेन कर पा रहे हैं, दैट इज नॉलेज ऑफ गेन थ्रू सेंस एक्सपीरियंसेस, राइट. इसी तरह से ये तो एक्सटर्नल आपके सेंस ऑर्गन हैं. हम इसके अलावा इंटरनल सेंस ऑर्गन सेंसेस की भी बात कर सकते हैं. जैसे हम कई बार बोल देते हैं कि आर सिक्स सेंस, हम सबने ये वर्ड सुना है सिक्स सेंस, हमारी गट फीलिंग होती है या हम किसी चीज को प्रेडिक्ट कर देते हैं, या हमारे इंटरनल सेंसेस हैं. जैसे हम कई बार फील करते हैं कोई चीज़, या हम मूड फील करते हैं, अच्छा या बुरा, पेन, प्लेजर, मिजरी, इलनेस, एवरीथिंग, दैट इज़ आर इंटरनल सेंसेस. जो हम अपने इंटरनल सेंसेस की वजह से फील करते हैं, या हम कुछ चीज़ों पे बिलीव करते हैं, हम बताते हैं, दैट इज आर सोर्स ऑफ एक्सटर्नल और इंटरनल सेंसेस, एज वेल एज आर नोन मेंटल ऑपरेशन सच एज थिंकिंग, बिलीविंग एंड वंडरिंग. ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ सर्टेन एक्सपीरियंसेस वन मे स्टेट सर्टेन positions like I am having a headache, I feel sad, I feel ill and so on. आपने मुझे बताया आज कि मैं बीमार हूँ, ठीक है, that is an information you gave me. आपने मुझे एक information दी कि मैं बीमार हूँ, ठीक है, मैं उस पर किस तरह से उस चीज़ को सच मानूँ, truth मानूँ, अपनी knowledge की category तक उसको लाऊँ कि हाँ ये चीज़ सच है, तब तक आप मुझे उसका proof नहीं देंगे. ठीक है, तो सेंस ऑर्गन से जो नॉलेज गेन होती है, दैट इज नॉट 100% फुल प्रूफ. तो आपने मुझे, सपोज आप इल हैं, आपने मुझे बताया, देन आफ्टर दैट यू गेव मी अ प्रेस्क्रिप्शन ऑफ डॉक्टर, सो आई कैन बिलीव ऑन दैट नॉलेज. ठीक है, तो दैट कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ नॉलेज आफ्टर दैट. बट उसके बाद भी इट कम्स ऑन पार्ट ऑफ यू कि आपने वो सही प्रूफ मुझे दिया है या वो मैनिपुलेटेड है, ये भी एक चांस है. तो 100% ये चीज़ बिल्कुल भी हम नहीं कह सकते, वैलिडेट नहीं कर सकते कि सेंसेस से जो हमें नॉलेज गेन हो रही है वो 100% सही ही होगी, सच ही होगी. हम उसको यूनिवर्सल ट्रुथ की कैटेगरी में नहीं रख सकते. इन ऑल दीज केसेस द फैक्ट दैट वी आर हैविंग द एक्सपीरियंस इन क्वेश्चन इज द ओनली गारंटी वी हैव टू नीड फॉर द ट्रुथ ऑफ द प्रपोजिशन. जो प्रपोजिशन है, जो स्टेटमेंट या जो सेंटेंस कहा गया है वो सच है, तो उस पर हम यकीन करते हैं जब उसका कोई प्रूफ हमें दिया जाता है, उसको वैलिडेट किया जाता है लॉजिक के थ्रू. आफ्टर दैट इट कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ नॉलेज. सो दिस इज द फर्स्ट टाइप ऑफ नॉलेज विच वी गेन थ्रू द सेंस ऑर्गन्स. एंड द सेकेंड टाइप ऑफ नॉलेज इज थ्रू रीजन के आधार पे, लॉजिक के आधार पे जो हम ज्ञान ग्रहण करते हैं, नॉलेज ग्रहण करते हैं, दैट कम्स अंडर दिस कैटेगरी. सो सेकेंड सोर्स ऑफ नॉलेज गेनिंग इज थ्रू रीजन. This type of knowledge is arrived by means of reasoning. Suppose हमने maths में हम बोलते हैं कि 2 + 2 = 4, तो हम इसको logic से proof भी कर सकते हैं कि 2 = 2, 4 ही होता है. ठीक है, तो ये जब किसी information के पीछे कोई तर्क दिया जाता है, logic दिया जाता है, तर्क संगत बात की जाती है, तो तब हम उसको knowledge के source की category में रखते हैं. There are two types of reasoning, deductive and inductive, as you all know, deductive approach and inductive approach. You have studied it earlier in the first year also. So in deductive reasoning, the conclusion logically follows from the premises. It means deductive में पहले हम generalized चीजें बताते हैं, after that we come to specific. First of all, we state the statement in generalized way, then we come forward to the specific things or the
मिनिएचर थिंग्स। आफ्टर दैट इंडक्टिव अप्रोच में क्या होता है, हम स्पेसिफिक से जनरलाइजेशन की तरफ बढ़ते हैं। ज़्यादातर साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स में क्या होता है, हम पहले एक्सपेरिमेंट करते हैं, हम स्पेसिफिक चीज़ें डेटा लेके उससे नॉलेज गेन करते हैं, उसको फिर हम जनरलाइज करते हैं सब चीज़ों के लिए। सपोज फॉर एग्जाम्पल न्यूटन है, न्यूटन ने सपोज देखा कि एप्पल गिर रहा है ट्री से और वो अर्थ की तरफ जा रहा है, तो उसने इस चीज़ को ऑब्जर्व किया। उसके बाद उसने देखा और भी चीज़ें इसी फॉर्म में, इसी मूवमेंट में अर्थ की तरफ आती हैं। आफ्टर दैट ही एक्सपेरिमेंटेड ऑन वेरियस थिंग्स से, इफ मैं बॉल भी अगर ऊपर उछाल रहा हूँ तो वो भी नीचे अर्थ की तरफ आ रही है, सो देर इज अ फोर्स। उसने फिर जनरलाइज किया कि कोई भी चीज़ हो, वेदर इट इज़ अ बॉल, एप्पल और एनी थिंग, इट कम्स टूवर्ड्स द अर्थ। सो उसने जनरलाइज करके फिर रूल बनाया कि अर्थ का एक ग्रेविटेशनल फोर्स है और अर्थ सब चीज़ों को अपनी तरफ खींचती है। सो वी गो फ्रॉम स्पेसिफिक टू जनरल, दिस इज इंडक्टिव अप्रोच। नाउ डिडक्टिव अप्रोच में हम एक और क्या एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे सपोज मैंने एक स्टेटमेंट दिया, इफ इट इज रेनिंग द स्ट्रीट्स विल बी वेट, अगर बारिश हो रही है तो सड़कें गीली हैं, मैंने ये कह दिया, दिस इज सच है, ये स्टेटमेंट है, जनरल एक स्टेटमेंट मैंने बता दिया कि बारिश हो रही है तो सड़कें गीली हैं। सो अगर मैं कहूँ कि इट्स रेनिंग, सो ये लॉजिकली आप उससे कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि सड़कें गीली ही होंगी, ये सच है, ये हमें मानना ही पड़ेगा लॉजिक के अकॉर्डिंग, कि अगर मैंने एक स्टेटमेंट में कह दिया है कि बारिश होती है तो सड़कें गीली होती हैं, और अब मैं आप सिर्फ आपको सिर्फ इतना कह रही हूँ कि बारिश हो रही है, तो यू विल ऑटोमेटिकली कंक्लूड टू द स्टेटमेंट दैट स्ट्रीट्स विल बी वेट, सड़कें गीली हैं। दिस टाइप ऑफ अप्रोच इज कॉल्ड द डिडक्टिव अप्रोच। सो ये तो हो गया हमारा एक वैलिड आर्ग्यूमेंट, कि जैसे मैंने कहा ये चीज़ बारिश हो रही है, सड़कें गीली हैं, आपने एक वैलिड आर्ग्यूमेंट उसमें से निकाल लिया, लॉजिक भी फुलफिल हो रहा है और उसमें डिडक्टिव अप्रोच भी फुलफिल हो रही है। बट ऐसा होता है कई बार कि हम प्रिमाइसिस तो इस तरह का देते हैं कि वो सच नहीं होता, वो फॉल्स होता है, बट हम उसमें से कंक्लूजन निकालते हैं, वो भी सच नहीं होगा, गलत ही होगा, बट लॉजिकली वो सिक्वेंसिंग सही होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ ऑल काउज आर ग्रीन, जनरली हम देखें हमारी नॉलेज के आधार पे, प्रीवियस नॉलेज की, कि ये सच नहीं है, काउज ग्रीन नहीं होती, बट मैंने एक स्टेटमेंट कहा काउज आर ग्रीन है, सारी गायें जो एग्जिस्ट करती हैं वो ग्रीन हैं, तो हमें इस प्रिमाइस को सच मानना है डिडक्टिव अप्रोच में। देन इफ आई एम सेइंग शी इज अ काउ, वो एक गाय है, तो ऑटोमेटिकली यू कंक्लूड दैट द शी इज ग्रीन, ये गाय भी हरी ही होगी, बट ये तीनों सेंटेंस लॉजिकली फिट हैं, लॉजिकली हम इनको सही कह सकते हैं, बट इनमें से कोई भी चीज सच नहीं है, ट्रुथ नहीं है, सत्य नहीं है, ठीक है। तो दिस टाइप ऑफ प्रिमाइसेस आर नॉट ट्रू, सो हम कंक्लूजन पे सही सच सच्चे कंक्लूजन पे हम इससे नहीं पहुंच सकते। तो दीज आर द लिमिटेशंस ऑफ डिडक्टिव अप्रोच। समटाइम्स द प्रिमाइसेस मे बी ट्रू but there may not be valid arguments. For example, we are saying that India is a democratic country. हमने कहा India एक democratic country है, ये सच है. We are saying 2 plus 2 equals to 4. हम कह रहे हैं 2 plus 2 4 होता है, ये भी सच है. Then, therefore, he is driving a car. ये भी सच है. But is there any logical connection between these three sentences? No. हम logically इनको conclude नहीं कर सकते, define नहीं कर सकते कि इनके बीच में क्या relationship है. लॉजिकली तीनों चीजें सही हैं, बट कोई वैलिड इनके बीच में रिलेशन नहीं है, तो ये भी हमारा ट्रुथ नहीं होगा, गलत हो जाएगा। सो इस तरीके से हम वैलिडिटी का, नॉलेज की वैलिडिटी को प्रूव कर सकते हैं कि क्या नॉलेज हमारी सच है, क्या नहीं है, किस पे हमें बिलीव करना है और किस पे हमें बिलीव नहीं करना है। सो नाउ द थर्ड वन, द थर्ड सोर्स ऑफ गेनिंग नॉलेज विल बी अथॉरिटी। अथॉरिटी मतलब हिंदी में हम इसको कहें तो हमें किसी प्राधिकरण या कोई मेन कोई सोर्स है उससे हमें ये प्राप्त हो रही है, प्राथमिक स्रोत नहीं है कोई भी हमारा, एक किसी एक सपोज किसी एक औहदे पे, किसी एक अच्छे उस पे, बड़े उस पे बैठा हुआ कोई आदमी है जिसकी बातों पे हमें यकीन कर ही लेना है। जैसे सपोज इतने सारे हमारे जो ऑफिशियल्स होते हैं वो उन्होंने कुछ डिक्लेयर करा, कुछ बताया, तो हम उस पे आँख बंद करके विश्वास कर लेते हैं क्योंकि हमें पता है कि ये चीज़ अथॉरिटी से आ रही है। सिमिलरली इस क्लास में अगर मैं आपको कोई नॉलेज दे रही हूँ तो आई एम इन अथॉरिटी पोजिशन राइट नाउ, सो यू बिलीव ऑन माई वर्ड्स। तो जो बातें हमसे ज्यादा ऊपर वाले लेवल के एक पर्सन से हमें सुनने को मिलती हैं, हम उस पर ऑटोमेटिकली बिलीव कर लेते हैं। जैसे हमारे पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स से इनफॉर्मल वे में कोई एजुकेशन या कोई नॉलेज हमें मिलती है, सो वी बिलीव ऑन दैट।
ये एक प्राइमरी सोर्स नहीं है नॉलेज का, हम अपने एक्सपीरियंस के बेस पे इस तरह की नॉलेज या रीजनिंग हम देते हैं। इसका कोई रीजन या सेंस एक्सपीरियंस के हिसाब से इसका कोई हम एक्सप्लेनेशन नहीं दे सकते, इसको प्रूफ नहीं कर सकते। वी एक्सेप्ट सर्टेन थिंग्स एज ट्रू ऑन द बेसिस ऑफ अथॉरिटी, क्योंकि अथॉरिटी ने कहा है इसलिए हम उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं। पर इसकी कंडीशन ये है, इसका जो एक मेन जो इसका एजम्पशन है वो ये है कि पर्सन अथॉरिटी में होना चाहिए, उसकी एक मेन जो सिचुएशन है वो यही है। व्हेन हु इज अ स्पेशलिस्ट इन हिज फील्ड ऑफ नॉलेज, जैसे एक डॉक्टर कहेगा कि हाँ आप बीमार हैं तो थर्ड पर्सन विल बिलीव ऑन यू, अदरवाइज ही विल नॉट। द नॉलेज क्लेम्ड बाय द अथॉरिटी शुड हैव एक्सेप्टेंस बाय द अदर एक्सपर्ट इन दैट एरिया ऑल्सो। सपोज जैसे साइंस में होता है कोई प्रिंसिपल या कोई लॉ बनाया गया, तो एक साइंटिस्ट ने अपनी थ्योरी प्रेजेंट की, अजम्पशन दिया, उसको बताया, आफ्टर दैट all the other fraternity of that area, all the other scientists will have to also prove that, validate the theory, after that that will become principle or knowledge. So now the third type of source of knowledge is intuition. ये एक बहुत ही vague type का एक source of intuition है जिसमें कि पहले time में लोग believe करते थे, but हम इस time पे अभी इसको बहुत ही एक valid source of knowledge में नहीं रख सकते हैं। That is intuition, या हम gut feeling जिसको बोलते हैं, पूर्वाभास, कि हमें कोई पूर्वाभास हुआ कि हाँ ये चीज ऐसी होगी तो हम उस पर यकीन कर लें, ऐसा नहीं होता है, बट दिस इज ऑल्सो फॉर्म ऑफ इंट्यूशन। जैसे पुराने टाइम में राजा होते थे या कोई भी एम्परर्स होते थे, उनको ड्रीम में कुछ दिखाई दिया तो उन्होंने उसके बिलीव कर लिया और उस पर एक्शन ले लिया, इस तरह की चीजें हमें सुनने को मिलती हैं। बट ये एंशियंट टाइम में चीजें होती थी, अब नहीं होती हैं, वैलिडेटेड कोई प्रोसेस नहीं है इसका करने का, बट दैट इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ सोर्स ऑफ नॉलेज। नेक्स्ट विल बी द रेवलेशन। सपोज हमने कुछ देखा, कुछ भी किसी चीज को महसूस किया, बताया इंट्यूशन में, ड्रीम में, या किसी भी तरह से हम उसको कहें कि हाँ ये मैंने सपने में देखा है, या मैंने इस चीज को कहीं पढ़ा है, या मैंने किसी ने मुझे बताया है और मैं आपको उस चीज को ट्रांसफर करूं, तो वो भी एक नॉलेज की कैटेगरी में आता है। बट जब तक उसके पीछे कोई वैलिड रीजन नहीं है, कोई उसका लॉजिक नहीं है, तो हम उसको कैटेगरी में नॉलेज की नहीं रख सकते। तो दैट इज द लिमिटेशन ऑफ दीज टू। आफ्टर दैट वी विल कम ऑन टू द लास्ट बट नॉट द लीस्ट सोर्स ऑफ नॉलेज, दैट इज फेथ। फेथ हमारा एक बहुत ही पर्सनल और सब्जेक्टिव एक सोर्स ऑफ नॉलेज है। हम किसी चीज में फेथ रखते हैं, मे बी दूसरा ना रखता हो, ठीक है, तो हम उस चीज को सच या झूठ की उस पर नहीं हम तय कर सकते कि ये सच है कि झूठ है, सही है या गलत है, बट इट इज ऑल्सो अ सोर्स ऑफ नॉलेज। वैलिड नहीं हो सकता कंप्लीटली, बट इट इज अ सोर्स ऑफ नॉलेज। जैसे रिलीजियस बिलीव्स होते हैं, फेथ होता है कि हमें फेथ है कि भगवान है तो हम उस पर यकीन कर लेते हैं, बट हम उसको प्रूव नहीं कर सकते, वैलिडेट नहीं कर सकते। सपोज जैसे हमने सुना है, अपने रामायण में हमने पढ़ा है या सुना है कि रामचंद्र जी ने श्रीलंका, अब तो श्रीलंका है प्रेजेंट टाइम में, बट लंका से पूरा पुल बनाया था समुद्र में पत्थर से। हमने ये कहानियां सुनी है और हम उसमें बिलीव करते हैं, फेथ करते हैं इस चीज पे, कैसा हुआ होगा, बट देर इज नो वैलिड प्रूफ ऑफ दैट। अब इस टाइम पे कुछ चीजें ऐसी आई हैं कि हमें, जैसे गूगल अर्थ या इस तरह की चीजें आई हैं, उनसे हमें पता चल रहा है कि वहां पे इंप्रेशंस ऑफ रॉक्स आर सीन के हमें वहां दिखाई दे रहे हैं समुद्र में, कि उस तरह का कोई लाइन ऑफ पाथ हमें ऊपर से दिखाई दे रहा है कि इस तरह की पिक्चर्स हैं, इमेजेस हैं। तो इन फ्यूचर अभी अगर कभी ऐसे होता है कि वो चीज प्रूव हो जाती है, तो हम ये तो प्रूव कर सकते हैं कि हाँ वहां से वहां तक समुद्र में पूरा रास्ता बनाया गया था। इस चीज को फिर हम नॉलेज की कैटेगरी में ला सकते हैं क्योंकि वो वैलिडेट हो गई या प्रूव हो गई, बट वो रामचंद्र जी ने बनाया था ये हम कभी प्रूव नहीं कर सकते पास्ट में जाके। सो दैट इज फेथ। हमारे फेथ के ऊपर है कि हमें उस चीज पे बिलीव करना है या नहीं करना है। थैंक यू सो मच। दिस इज द एंड ऑफ दिस टॉपिक, दैट इज नॉलेज, एपिस्टेमोलॉजी ऑफ नॉलेज, टाइप्स ऑफ नॉलेज। वी हैव स्टडीड द सोर्सेज ऑफ नॉलेज, वेरियस सोर्सेज, where we have studied about the intuition, faith, reasoning. So, thank you so much, class.